कह कबीर तू राम की अंश है, हे जीव तू तो वाहिगुरु दी अंश है, तू तो उस शहनशाह दा शहजादा है, इसदी ये कुल कायनात है, तू जो मंगता होया फिर ने तू अपने पिता नाल बनाई नहीं, पिता दी तू उंगली छड़ बैठे है। साध संगत बोलो श्री वाह। अज मेला, बच्चे ने आखिया बापू चल मेले चलिए, पिता मैनू मेला दिखा, बच्चिया बड़ी भीड़ होनी है, बहुत लोग जाने गए। बच्चे ने रियाड़ कीती, बाप नू चलना पै गया, पर उसने चलन वेले ताकीद कीती, पुत्रा लै मेरी उंगल फड़ लै ए ना छड़ी। बच्चे ने घुटके उंगली फड़ ली पिता दी, पिता पुत्र नू मेले च लै चलिया, जेड़ी थां ते खड़ोता भावे पुत्र ने आखिया नहीं आखिया, पुत्र नू देख के पिता सदा खुश हुंदा, किसे नू देवे ना दस वी हजार हुण अर्जियां पाउंदा है, पर पुत्र नू अपनी उथी कट के दिंदा, लै पुत्रा ये भी तू लै लै, अपनी इथी पिया लिख के दिंदा ये मकान तेरा। पुत्र जो पया जिस दुकान ते खड़ोता पिता, उथों ही चीजा नाल झोली भर दी, मठियाई लै दिती, लै बेटा रज के खा, पर नाल नाल ताकीद भी करी जांदा मेरी उंगली ना छड़ी, पीड़ बहुती है किते रुल जाएगा। आखिर होया कि साध संगत एक थावे कोई ऐसे नजारे आए कि वह बच्चा वेखदा वेखदा उसे पासे परच गया, पिता दी उंगली छुट गई, भीड़ विच मुड़ पिता मिलिया ना, ये बच्चा रुल गया। मावे मठियाई नाल चोली भरी हुई है, पर उन खावे कौन, उन ता स्वाद ही नहीं रही, उन ता रोंदा है हाय पिता हाय बापू किधर गयो। कोई इसने पिता दा जानू, किसने पिता दा मित्र, अचानक जो लंघिया ते रोण दी आवाज सुनी, परत के तकिया मेरे मित्र दा पुत्र है, उन्हें चुक लिया गल नाल ला लिया, आ बेटा तेनू पिता कोल ले चल। ओ जिस वेले उसने पिता को ले आया, पुत्र ने पिता नू वेखिया, पिता ने अपना पुत्र पछाणिया, गलवकड़ी पा ली, ते फिर तकिया उस वल जेड़ा एडी पीड़ चों इस नू चुक के ले आया, जिसने विछड़े बच्चे नू पिता दे नाल आण के मेलिया, मुड़ आण के गल नाल लाया सु। उस वेले पिता ने अपने मित्र वल तकिया ते उसका शुकराना गुजारिया, जे तू ना ले आउंदा खबर नहीं किन हाथों में पै जाता, किहड़े पासे बच्चा रुलदा, फिर इसका मिलना मुश्किल सी, शुक्र है तेरी नजर पै गई है। साध संगत बोलो श्री तो साध संगत ये संसार मेला है, ये जीव बच्चे हैं बालक हैं, पिता साडा निरंकार गुरु नानक है, उन्हें ताकीद कीती है बेटा मेरी उंगली ना छड़ी नितनेम ना छड़ी, पर दुनिया के नजारिया में नितनेम भूल गया, या भूलिया तो फिर विछड़ गया, फिर लगा ठोकरा खाम, जेड़े पासे तकदा कोई सुख नहीं, ओही मेला दुख रूप हो गया। पर किसे मित्र ने देखिया, पिता दे मित्र ने, पिता दे प्यार वाले ने, वह कौन, वह संत जन, उन्होंने दया आई, तरस आ गया, बच्चे नू उंगली नाल लिया के ला के ते पिता दे कोल लियांदा, लो जी ये विछड़ गया सी, उनू गल ला के आखिया, आ बेटा कितनी बार आखिया सी उंगली ना छड़ी, छड़ बैठो ना, किड़े दुख पाए नी, देख रो रो के अखां सुज गईयां, फिर भी शुक्र है मेरे मित्र दे हाथ आए हैं, जिसने मेरे तक पहुंचाया है, ते फिर अपने उस प्यारे वल देखिया, सिर झुका के आखिया, जिन जपया तिसको बलिहार, बलिहार जपन वालिया, आ तेरे सदके विछड़िया लाल मुड़ मिलिया आण के, नहीं ते खबर नहीं किथे भटकदा, जिन जपया तिसको बलिहार, तिसके संग तरे संसार, जपन वालिया तेरी उंगली नाल जो लग गया तो मैनू आण मिलिया, पर जो तेरे हथों भी छुटक गया तो भटक गया। उंगली है नितनेम दी सिमरन दी, ए ना छुटे भाई, ताकीद केड़ी कीती है, दिन राती आराध प्यारे, ओ दिने भी राती भी,
अवल ते कीर्तन विच जरूर आ शाम नू भी, पर जे नहीं आ सकदा कोई बड़ी मजबूरी है सौण वेले कीर्तन सवेला पढ़ लै, हाजरी तां लवा लै अपनी, निरंकार दी तेरे उते नजर तां पै जाए वही ये भी मेरा है। क्यों हैं तां उंज सारे उसे दे, पर सदा नजर लायकां ते पैंदी है, नलायकां नू वेख के पिता अखां मीट लैंदा है, मेरे मत्थे ना लग। लायक कौन हन जो सुबह शाम जपदे हन श्री वाह, दिन राती आराधो प्यारे, और इस आराधन विच नितनेम वेले सहबाखन निमख न कीजे ढीला, एक निमख भी ढिल ना कर, क्योंकि जपन तो चंगा होर कम कोई नहीं, केडे कम जरूरी होमन जपन नाल नहीं जे पुगदे। सहबाखन जपन दे नाल एक कम होर भी कर केड़ा, संत सेवा कर बामुनी लाए, पामनी सहत की सबूत है भावना, की सबूत है संत सेवा दा, मथा टेकना प्रसाद रखना नहीं, सहवाग दिन त्याग मान हठीला, ये हठीला पन छड़ दे, ये मान त्याग दे, क्योंकि मान त्याग कर भगत ठगौरी वाहिरु नु ठग लेंगा, ठग की लेंगा, रिझा लेंगा, मोहित कर लेगा, क्योंकि तेरा हुसन ऐसा हो जाएगा, तेरी सुंदरता ऐसी हो जाएगी कि वह सौ तेनू वेखेगा। अजिवें तू सोहनिया चीजा वेखना है, वाहिगुरु नू भी सोहने मुखड़े चंगे लगते, ते सोहने मुख केड़े हैं जेड़े नाम जपदे हैं, क्योंकि सहबाखत ने तिना मुख डरावने जिन्हें भी सारे नाओ, नानक अन दिन बिल पते ज्यों सुंजे घर कौ, कदे सुन्ये घर दे मनेरियां ते बैठे कानू वेख्या जे कां कां करदा है, पर जिवें आउंदा है उड़ जांदा है, टुकर नसीब नहीं, क्योंकि जिस मनेरे ते बैठा है वह तो घर ही सुन्या है, उस विच तां कोई वसदा ही नहीं। सात संगत बोलो श्री वाह। इसे तरह जीव आत्मा तेरा कां वांगू कां कां करके उड़ जाएगा, इत्थे इहनू टुकर नसीब नहीं होना। वसदा घर सोहना लगता है, ते उजड़िया घर केडा डरावना लगता है, आखिया उजड़िया घर है, इस वास्ते नाम ना जपन वाले दा मुंह के डरावना हो जाता, ते से ही सुंदर सोहेने साध संग जे बहने। सहवाग जी मैनू बड़े सोहने लगते हैं जेडे संगत च बैठे हुए हैं, ते सोहने नू जिवें सब कोई देखता है, सोहनी चीज नू जिवें कोई आखते अट्रैक्शन, क्यों भाई सोहनी चीज दी अट्रैक्शन हुंदी है, खिच हुंदी है, आपे खिचदी है। इसे तरह जिस वेले तू बह के नितनेम करना है, तू गुरु नानक दी निगाह नू खिचण पाउना, तेरे गुरु दा उस वेले तेरे वल मुख हुंदा। तो आखिया संत सेवा कर भावनी लाइए, और त्याग मान हठीला, उस तो अगो फिर की वेखेंगा कि मोहिन प्राण मन रंगीला, वो तो मेरा प्राण प्राणा दा आधार, और रंगीला हर पासे रंग ही रंग है, उसका कोई रंग बदरंग ना होवेगा, कोई रंग फिका नहीं पेगा, सारी हयाती विच सदा रंग विच वसेगा। कई ने बड़ा धन वेखिया पर अखीर ते आण के बुढ़े हो गए, गरीब हो गए, रंग बदरंग हो गए, पुत्र जिस वेले ऐन चढ़दी जवानी विच आया तो दाग दे गए, रंग बदरंग कर गया। इसे तरह साध संगत उसका रंग बदरंग नहीं हुंदा, जो जपदे हर हर दिन सरात, दिन हाँ कुर्बानी फिर कुर्बान जाओ ना, हो वारिया अपने गुरु तो, जिन मेरा हर सज्जन मिलिया सैन, वो सज्जन सैनी कौन है, वो हन संत जन। सहबाख दिन वही
संत सेवा कर भावनी लाइए त्याग मान हठीला फिर मोहिन प्राण मन रंगीला किथे बसे किथे बसे है बास रहे ही रह। सिमरत मन होए आनंदा ओ जिस दे सिमरन नाल एडा आनंद आउंदा उतरे मनो जंगीला मन तो जंगाल उतर जांदी हेलो इनू संग लग जाए तो वाकी की रहिंदा कुछ नहीं मिट्टी हो जांदा इसे तरह मन जंगालिया जांदा है इनू जरा किसान ते चार चमक पएगा ए लो आ जंगालिया जरा रेती नाल रगड़ दे रेग मार चां कर साफ कर लै फिर वेख इस नू किवें लिशकिया है इसे तरह मन जंगालिया जांदा है जे नाम ना जपे ਇਹ ਜੰਗਾਲ ਕਿਵੇਂ ਉਤਰੇ ਭਾਈ ਇਹ ਜਪਣ ਨਾਲ ਉਤਰਦੀ ਜਿਸ ਸਿਮਰਤ ਮਨ ਹੋਏ ਆਨੰਦਾ ਉਤਰੇ ਮਨੋ ਜੰਗੀਲਾ ਪਰ ਸਹਿਬ ਆਖਦੇ ਨੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਨਾਮ ਜਪ ਕੇ ਆਪਣੇ ਸਾਈ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਮਿਲਦਾ ਮਿਲਵੇ ਕੀ ਮਹਿਮਾ ਵਰਨ ਨਾ ਸਕ ਉਸ ਮਿਲਾਪ ਦੀ ਮੈਂ ਮਹਿਮਾ ਦਾ ਵਰਣਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਉਹ ਕਿਤਨੀ ਕੁ ਹੈ ਨਾਨਕ ਪਰੇ ਪਰੀਲਾ ਉਹ ਪਰੇ ਤੋਂ ਪਰੇ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕੋਈ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਵੇਖ ਕੇ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕਿ ਕਿਤਨੀ ਕੁ ਹੈ ਉਹ ਬੇਅੰਤ ਹੈ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਹੈ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਭਾਈ ਤਾਤਪਰਜ ਕੀ ਨਾਮ ਜਪੋ ਨਾਮ ਜਪਿਆ ਤਾਂ ਸਫਲ ਜੇ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਆਓ ਔਰ ਭਾਵਨਾ ਸਹਿਤ ਆਓ ਮਨ ਤੋਂ ਜੰਗਾਲ ਉਤਰੇ ਤੇ ਫਿਰ ਮਿਲੋ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੂੰ ਤੇ ਜਨਮ ਜਨਮ ਹੋ ਗਿਆ ਸਫਲ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ।